एक शाम मम्मा चिड़िया अपने अंडों पर बैठी हुई थी। आज मेरा दिल बहुत घबरा रहा है, पता नहीं क्यों। एक अजीब सी परेशानी लगी हुई है, वो भी अभी तक घर नहीं आए। मम्मा चिड़िया यह सोच ही रही थी कि कौवा आ जाता है। कौवे भैया, अच्छा हुआ आप आ गए, मेरा दिल बहुत घबरा रहा है। बहन, तुम्हारा पति अब इस दुनिया में नहीं है, जंगल में शिकारी आए हुए थे। हम दाना लेकर वापस आ रहे थे कि शिकारी ने गोली चलाई, वह तुम्हारे पति को आकर लगी और वहीं तुम्हारा पति मर गया। मम्मा चिड़िया तो अपने होश ही खो बैठती है। उसके बच्चे दुनिया में आए भी नहीं थे, बाप के साए से महरूम हो जाते हैं। ये उसके लिए बहुत मुश्किल समय था।